वीडियो भी ले ले फॉर रेफरेंस। हाँ ठीक है। हाफ ओके। ये खोलना पड़ता है? नहीं ये खोलना नहीं पड़ता। ओके ओके, जस्ट लाइक दिस ओके। शुगर मिल्क बाहर और से ऐड कर सकते हैं। अच्छा शुगर मिल्क, अच्छा ठीक, ओके। हेलो कोई बात सॉरी नहीं, नहीं नहीं ये सब तो चलता है। वही हमने बहुत देखा समझा, हमें समझ में नहीं आया क्या। हाँ ओके, थैंक यू सर। बिल्कुल बिल्कुल, थैंक यू। वाह, ये बन गई कॉफ़ी।